नमस्ते दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जो कि आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है। यानी एक इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक है जो कि आप बच्चों बड़ों सभी को दे सकते हो, क्योंकि वेदर चेंज हो रहा है। फ्लू, कोल्ड, खांसी, जुकाम, वायरल जो है एकदम से वेदर चेंज होने पे हो जाता है। तो इसके लिए हम यहाँ पे काढ़ा बनाएंगे जो बहुत ही कारगर है। आप ज़रूर इसे ट्राई करें। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है आधा छोटा चम्मच हल्दी, 4 से 5 काली मिर्च के दाने, 1 इंच अदरक का टुकड़ा और नींबू, और लिया है शहद। तो चलिए बनाते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे जो है पैन को गर्म कर लिया है और इसमें डालेंगे हम पानी मैंने 250 ml यहाँ पे लिया है, यानी 1 कप। पानी को गर्म होने देंगे और इसमें ऐड करेंगे हल्दी, आधा छोटा चम्मच। अगर आपके पास कच्ची हल्दी है आप वो ऐड कर सकते हो। अगर कच्ची हल्दी नहीं है तो आप नॉर्मल जो हल्दी यूज़ होती है घर पे वो यूज़ कर सकते हो। और इसमें जाएंगे काली मिर्च कुटी हुई, अगर आपके पास पाउडर फॉर्म में है तो वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हो। और जाएगा अदरक, 1 इंच अदरक का टुकड़ा लिया था जिसे घिस के मैंने इसमें डाला है। और इसे हमें 6 से 7 मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पे उबाल आने तक अच्छे से जो है पका लेना है, ताकि सारी चीज़ें पानी में अच्छे से जो है घुल जाएं। ये सारी चीज़ें बहुत ही हमारी बॉडी के लिए अच्छी है। जिंजर जो है हमारे कोल्ड और फ्लू से हमें बचाता है, एंटी इन्फ्लेमेटरी है। और लेमन में जो है विटामिन सी है, फुल ऑफ विटामिन सी है, बूस्ट करता है आपके इम्यून सिस्टम को। और हल्दी में जो है एंटीऑक्सीडेंट्स है जो आपकी बॉडी के लिए काफ़ी अच्छे रहते हैं, रोगों से हमको बचाते हैं, बीमारियों से लड़ने में मदद करते हैं। जो पेपर है यहाँ पे एंटीऑक्सीडेंट है के साथ साथ एंटीबैक्टीरियल है और कोल्ड एंड कफ में हमको रिलीफ देता है, फाइट करता है इन्फेक्शन के अगेंस्ट। और हनी आप सभी को पता है गले के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। अगर गले में खराश हो जाए, कोल्ड और वायरस में बहुत ही अच्छा रहता है। एंटीबैक्टीरियल है, एंटी फंगल है, एंटीऑक्सीडेंट्स प्रॉपर्टी है। तो इसके देखिए 6 से 7 मिनट हो चुके हैं तो मैंने स्ट्रेन कर लिया है, यहाँ पे कप में गिलास में निकाल लिया है। तो इसके बाद मैं इसमें डालूंगी कुछ नींबू का रस, यानी आप इसमें आधा छोटा चम्मच डाल सकते हो या फिर 4 से 5 बूंदे नींबू के रस की डाल सकते हो। और इसके बाद इसमें जाएगा हनी, आधा छोटा चम्मच, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको सर्दी है, खांसी है, जुकाम है या फिर कोई वायरल इन्फेक्शन हो गया है तो आप इसे जो है ले सकते हो। और बहुत ही कारगर नुस्खा है, बच्चों को दे सकते हो क्योंकि इसमें हनी डाला है, हल्का सा मिठास रहता है तो बच्चे इजीली पी लेते हैं। तो ये देखिए हमारा जो है देसी लैंग्वेज में बोले तो काढ़ा, और नहीं तो वो अंग्रेजी में बोले तो इम्यूनो बूस्टर ड्रिंक। तो इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करेगा आपकी। तो आप इसे लीजिए, बनाइए घर पे, ईजी है बहुत बनाना और घर में रखी हुई चीज़ों से ही बन जाता है। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह की अच्छी रेसिपीज़ के साथ। टिल देन बाय।